दोस्तों 7C के केस में इस आईसी और सारे जितने कोर आईसी VRM PWM आईसी हैं सबको अच्छे से क्लीन करिए। डस्ट वगैरह जो भी होता है उसके बाद से आप चेक करिए, आपका कोडिंग बदल जाएगा और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। देखिए 50 आ गया। अब रैम बदल लेंगे साफ करने के बाद। ठीक है दोस्तों, सो कि अब इसको हम अच्छे से ड्राई करके फिर हम इसे करते हैं चेक रैम बदलने के बाद। और इस पर रख लेते हैं कूलिंग के लिए हीट पेस्ट हमारा जिसे बोलते हैं हीट सिंक। ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों 36 और 36 पे स्टक हो गया। 461 36 अब डिस्प्ले भी आएगी 36 आगे बढ़ती। देखिए 4F7009A और यहाँ पे डिस्प्ले भी आ जाएगा। अभी 36 पर अटका हुआ है, डिस्प्ले आने की पूरे चांसेस है। ये देखिए डिस्प्ले आ चुका है। ये देखिए पंजाब नेशनल बैंक वो लिख के और आगे भी बढ़ चुका है। F1 टू कंटिन्यू, F3 इग्नोर करके आएगा। ठीक है, अभी सिस्टम हीट होके बंद हो चुका है। ठीक है दोस्तों, डिस्प्ले आ चुका है। तो कैसा लगा ये सोल्यूशन आपको? और ये सीमोस बैटरी भी चेंज करिए, साथ साथ भी आपको थोड़ा सा डस्टिंग भी क्लीन करना पड़ेगा दोस्तों। ये देखिए पंजाब नेशनल बैंक लिख के आएगा और इसके बाद डिस्प्ले आ जाएगा। ठीक है 62 आ गया, डिस्प्ले आ गया। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। और देखिए यहाँ पे आ चुका है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में।